पानी जैसे कि इंसानों के लिए बहुत ज़रूरी है, इसी तरह जानवरों के लिए भी पानी बहुत अहमियत का हामिल है। पानी अगर जानवर आपके कम पीते हैं या थोड़ा पानी पीते हैं तो इस वजह से काफ़ी सारे मसाइल पैदा होते हैं, जिस तरह के उनकी ग्रोथ में मसला आ गया, जानवर की सही ग्रोथ नहीं हो रही, या उसके हाजमे के मसाइल हैं, क्योंकि पानी अगर जानवर प्रॉपर नहीं पिएगा तो खुराक को अच्छी तरह हज़म नहीं कर पाएगा। तो अपने जानवरों को प्रॉपर पानी दिया करें। और इसकी जो मेन रीज़न है, जो कम पानी पीते हैं, इसमें नमकियात की कमी हो सकती है। आप अपने जानवरों को नमकियात जो है वो प्रॉपर दिया करें, ताकि आपके जानवर जो हैं वो सही से पानी का इंटेक करें।